खानदानी दौलत धुएं में उड़ाए उड़ाए उड़ाए। इधर लचीचा दो प्याली चाय, खानदानी दौलत धुएं में उड़ाए। बाहर निकले भाई की बुलेट पे हम सबको बोलते मियाँ भाई। नवाबों की बस्ती शेरों का है नाका, कुतुल्ला पर मेरा है इलाका। मलक पेट हो या तारनाका, हर तरफ मियाँ भाई का डाका। अन्ना या यादव भाई सबको पिलाते हैं मीरानी चाय। नहीं पीते जी हम शराब भाई, हानिकारक है इसलिए भाई। सुनो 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 मलेश भाई, सुबह सुबह होना ना हरी भाई। पेट भर के डब्बे को निकले गुड़ गरम।